बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं शफकत सुल्तान और आपको अपने चैनल में वेलकम कहता हूं। तो मैं लेकर आता हूं हेल्थ और ब्यूटी के रिलेटेड वीडियो और कुछ व्लॉग भी। तो आज की इस वीडियो में बात करूंगा हिचकी के बारे में। तो यार हिचकी जो है कुछ अफराद में तो कुछ देर के बाद चली जाती है, लेकिन कुछ अफराद में ये दौरानियाँ कई घंटों यहाँ तक कि कई दिनों तक चला जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको इसके हिचकी का इलाज और इसकी जो वजूहात और हिचकी क्यों होती है, ये सब चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और मेरी कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। तब हिचकी को इंग्लिश में हिकअप्स कहते हैं। तो इसकी उस वक्त शुरू होती है जब इंसान के पेट और सीने के दरमियान हिस्सा जिसे डायाफ्राम कहते हैं वो सिकुड़ जाता है। इसकी वजह से हिचकी आना शुरू हो जाती है। तब ये कुछ अफराद में तो कुछ देर के बाद चली जाती है, लेकिन कुछ अफराद में ये दौरानियाँ कई घंटों हत्ता कि कई दिनों तक चला जाता है, जिससे इंसान बहुत परेशान होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसकी कुछ वजूहात और इसका घरेलू इलाज बताऊंगा, तो आपने मेरे साथ रहना है। तो सबसे पहले इसकी वजूहात जानते हैं कि किस वजह से होती है। तो इसकी वजूहात में सबसे पहले है मैदा के अमराज, यानी सीने की जलन, सीने में तज़बियत मैदे में। इसके अलावा आपने बहुत ज़्यादा बड़े रवड़ने वाले खाना खा लिया उसकी वजह से भी, या इसके अलावा आपने खाना खाने के दौरान टेका लगाकर हंसना शुरू कर दिया। इसके अलावा या टेंशन हो गई या ज़हनी दबाव हो गई है, इन सब की वजह से हिचकी आना शुरू हो जाती है। ये तो थे इसके वजूहात कि किस वजह से हिचकी आती है। अब बात करते हैं कि अगर हिचकी हो जाए तो इसका इलाज क्या करें। तो मैं आप लोगों के साथ कुछ घरेलू इलाज शेयर करूंगा, जो भी आपको अच्छा लगे, आसान लगे, उस पर आपने अमल कर लेना है। तब अगर आपको हिचकी लगे तो सबसे पहले जो तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपने 1 कप पानी लेना है, गर्म पानी आपने लेना है, उसमें आपने 1 चम्मच शहद की शामिल कर लेनी है। उसको मिक्स करके आपने एक घूंट मुंह में रख लेना है और कुछ देर वो घूंट आपने मुंह में रखना है, फिर उसको नीचे उतार देना है। इसी तरह करके वो आपने पानी पी लेना है। तो इंशाल्लाह देखोगे तो थोड़ी देर में आपकी वो हिचकी खत्म हो जाएगी। अब दूसरा तरीका बताने जा रहा हूँ कि आपने 1 कप गर्म पानी लेना है और उसमें आपने 1 चम्मच सिरके की डाल देनी है, उसको भी आपने पी लेना है। अगर आप ऐसा भी करोगे तो इससे भी आपकी हिचकी चली जाएगी। इसके अलावा अगर आपको हिचकी ज़्यादा आ रही हो तो आपने थोड़ा सा जीरा लेना है या हल्दी लेनी है, वो आपने नीचे लेकर वो पानी पी लेना है, इससे भी आपकी हिचकी चली जाती है। इसके अलावा अगर आपको हिचकी आ रही है तो आपके घर में लौंग मौजूद होते हैं, तो वो आपने 2 लौंग मुंह में रख देने और उसका रस चूसते रहना है। अगर कुछ देर आप ऐसा करोगे तो इससे भी आपकी हिचकी चली जाएगी। इसके अलावा अगर आपको हिचकी आ रही है तो आपने गनीरियाँ उनको चूस लेना है, उनको चूसना है, या फिर आपको गन्ने का रस मिले तो खालिस आपने वो गन्ने का रस खालिस निकाल कर पी लेना है, इससे भी आपकी हिचकियाँ चली जाएंगी। इसके अलावा अगर आपको हिचकियाँ आ रही हैं तो इलायची, जो छोटी इलायची होती है, उसको आप मुंह में रख कर चूस लें, इससे भी आपकी हिचकियाँ खत्म हो जाएंगी। और अब मैं आपको एक बहुत ही आसान सा तरीका बताने जा रहा हूँ, अगर आपने वो कर लिया तो आपकी हिचकियाँ खत्म हो जाएंगी। तो जब आपको हिचकियाँ आनी शुरू हो जाएंगी तो आपने अपनी दोनों उंगलें अपने कानों में इस तरह रख लेनी है। तो आपने 10 से 15 सेकंड तक ऐसा करना है, और अगर आप ऐसा करोगे देखोगे तो आज आपकी हिचकियाँ जो है वो गायब हो जाएंगी। ये एक आजमाया हुआ तरीका है। तो ये कुछ घरेलू टोटके थे हिचकी के ख़त्म करने के। अगर इससे भी ज़्यादा हो तो फिर आप अपने डॉक्टर से रुजू करें। तो ये घरेलू टोटके थे जो कि मैंने आपकी खिदमत में शेयर किए। अगर आप लोगों को ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। आपका दोस्त शफकत सुल्तान। अल्लाह हाफिज़।